पर्ट्यूसिस इन्फेक्शन या वूपिंग कॉफ या काली खांसी, इसका समय पर डॉक्टर के पास जाना, उसकी डायग्नोसिस बनाना और समय पर इलाज करना ज़रूरी होता है। इसको लेबोरेटरी में जाकर के जो हम जांचें कराते हैं, इसका आसानी से हम पता लगा सकते हैं। अगर आप डॉक्टर की सलाह से ब्लड टेस्ट कराएंगे, उसमें थोड़ा मालूम पड़ जाता है। एक पीसीआर टेस्ट होता है, उसमें भी आप इस इन्फेक्शन के बारे में पता लगा सकते हैं और डायग्नोसिस बना सकते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बच्चे को कॉम्प्लिकेशन से बचा जाए, इसलिए एक एंटीबायोटिक जो दी जाती है डॉक्टर की सलाह से, उसके साथ कुछ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट भी दिया जाता है, जिससे कि बच्चा कंफर्टेबल रहे और कॉम्प्लिकेशन की तरफ ना जाए, और साथ ही उसके खाने पीने का और उसकी एनर्जी कैलोरीज का ध्यान रखा जाता है। इस बीमारी को बचाने के लिए, प्रिवेंशन जिसे कहते हैं, उसके लिए हमारे पास एक वैक्सीन भी है। 20वीं सेंचुरी में जो शुरू में जब ये वैक्सीन नहीं आया था, तो इसके केसेस भी बहुत ज़्यादा होते थे और इस बीमारी की वजह से हमें मोर्टेलिटी भी बहुत देखने को मिलती थी। पर इस वैक्सीन के आने के बाद 75 से 80% कॉम्प्लिकेशंस और मोर्टेलिटी कम हुई है। इन्फेक्शन होता है, पर अगर बच्चा वैक्सीनेटेड हो तो उसकी इंटेंसिटी और सिवियरिटी दोनों कम होती है।